हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल द गोविंद राइडर। आज हमारे आगे खड़ी है टीवीएस की रेडियन 2022 मॉडल BS6 है मॉडल है ये, और पूरे 20,000 किलोमीटर चली हुई है। एक बार मैं आपको मीटर दिखा देता हूँ। ये 20,229 किलोमीटर चली है। आज हम इसका चेक करने वाले हैं एग्जॉस्ट का साउंड। क्या ये 20,000 चलने के बाद भी पहले जैसी है, क्या इसकी आवाज़ है कि ख़त्म। चलो तो हम स्टार्ट करते हैं। शायद स्टार्ट करिए। पहले तो इसका वन सेल्फ में स्टार्ट हुई, करिए। ये देखो दोस्तों, अब हमारी बाइक एकदम स्टार्ट खड़ी है। अभी मैं आपको इसका आवाज़ सुनाता हूँ। अभी नॉर्मल में रेस मत दो। ये दोस्तों भाई TVS रेडियो का आवाज़। अब थोड़ा रेस दो, हल्का रेस दे थोड़ा। ये देखो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो। और अब हम इसके इंजन साउंड सुनाते हैं। ये भी नॉर्मल साउंड है, इसमें अभी तक कोई आवाज़ नहीं चाहिए। थोड़ा सा रेस दो भाई, और देखे रखो हल्का हल्का। RPM बढ़ाओ। अभी इसकी RPM बढ़ रही है, और बढ़ाओ और तेज। तो जैसा कि दोस्तों देख सकते हो, ये थी हमारी TVS रेडियन की आवाज़। ये थी हमारी TVS रेडियन की दोस्तों आवाज़। इस बाइक में